ये घग्गर नदी है और ये पूरा लमसम भर गया है, पुल को क्रॉस करने ही वाला है। पुल के बराबर में आ रखा है, इसलिए ये बीच में ना पूरा बंद किया हुआ है। पहले बहुत डूंगा रहता था, समझ लो 2 मंजिल नीचे तक पानी रहता था, और आज ये देखो लेवल एकदम बराबर हो गया है। ये पूरा खाली होता था, मैं इसमें ना कई बार गाड़ी लेके चला जाता था या फिर वॉक करने के लिए। बीच में थोड़ा सा बस एक जगह से पानी आता था, आज ये देखो फुल है एकदम। और इसलिए यहाँ लाल झंडा लगा रखा है कि ये पुल कभी भी टूट सकता है, बहुत ज़्यादा पानी है। मोस्टली टाइम में खाली रहता था, बट अब देखो बस थोड़ा सा पानी और आएगा, ये पुल के ऊपर से जाने लगेगा। यहाँ पे एक चीज़ और है कि ये जो भाखड़ा है, वहाँ पर भाखड़ा क्रॉस करती है इस घग्गर के नीचे से। ये ऊपर घग्गर जा रही है और नीचे से भाखड़ा का पानी निकल के आ रहा है। ये यहाँ नदी इंटर क्रॉस कर रही है और वहाँ पुलिस वगैरह लगी, कह रही कि वो भाखड़ा भी कह रहे हैं टूटने वाली है वहाँ पर। तो वहाँ पर कोई पाइप वगैरह बिछा रहे हैं, सीमेंट की बोरियाँ लगा रहे हैं। यहाँ पर भाखड़ा जो मैं कह रहा था कि पुल टूटने वाला है, वहाँ पर लगे हुए ये लोग ठीक करने में। तो आर्मी की गाड़ी भी आ रखी है जिसके ऊपर वो नाव सी है जो स्पीड बोट होती है इनकी। पुलिस वाले भी पूरे लगे हुए हैं।